तो हम सोचत नहीं इतना सही है एगो बात कि काहे नहीं कोई वीडियो हमारे दुख के से पार। तो पता चला कि इंस्टाग्राम के एल्गोरिथम हो गइल बा हैक। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। तो हम सोचनी है कि ऐसे नहीं को वीडियो वायरल कि आर्यन कैल्विन रख ले अपने जेब में। नो ओके थैंक यू। जब चाहिए तब वायरल हो, जेकर चाहिए ओकरे वायरल ठीक बा नु। वही से केहू के वीडियो वायरल नहीं होत ना होई। आराम से इंस्टाग्राम चलाओ लोगिन, मजबूरी करो लोगिन आ मजा ले लोगिन।